गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। और ये देखिए, हमने सुबह 11:30 बज रहे होंगे तो हमने किचन की सफाई कर ली। मतलब मेरी मम्मी ने करी है। मैं करेले काट रही थी क्योंकि मुझे भरवा करेले बनाने थे, तो मैं उसकी तैयारी कर रही थी। मम्मी अपनी रसोई थोड़ी साफ़ कर रही थी। मम्मी का पहले ये था कि मैं वैसे थोड़ी थोड़ी सफाई कर देती हूँ, बट मम्मी ने थोड़ी ऊपर रैक जो है उसकी सफाई कर दी, क्योंकि जब थोड़ा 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 मन करने लग जाता है थोड़ा काम का, तो फिर ऐसा लगता है थोड़ी और सफाई कर लो। तो मम्मी ने थोड़ी और सफाई कर ली थी, तो इस वजह से थोड़ा मैंने ट्राइपॉड लगा दिया था फ़ोन, तो मैं वैसे बात नहीं कर पाई। तो इस वजह से मैंने सोचा मैं मैं अपना काम कर लेती हूँ और मम्मी अपना काम कर लेगी। और मम्मी ने गैस पे कुकर चढ़ाया हुआ है दाल, तो दाल पक जाएगी क्योंकि 11 साढ़े 11 तो हो ही चुके थे, खाने का भी टाइम हो रहा था। तो हमने कहा चलो दाल भी पक जाएगी, उबल जाएगी और अपना काम भी होता रहेगा। तो मैं भरवा करेले बना रही थी, तो शाम के टाइम ये हम बना देंगे क्योंकि इस टाइम पे जैसे छील लिया हमने, तो हम उसको नमक में लगा के और करेलों को नमक में लगा कर छोड़ देंगे कुछ टाइम तक। और फिर बाद में उसका जो नमक होगा वो पानी से निकाल देंगे, तो वो कड़वे नहीं होते ज़्यादा। तो मैं मतलब वही कर रही थी, मम्मी सफाई कर रही थी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं आप कि कैसे मैं बहुत दिनों से सोची थी किचन की सफाई करने की, बट मम्मी को टाइम नहीं मिल रहा था। तो मम्मी ने कहा चलो आज मैं किचन की सफाई कर लेती हूँ, क्योंकि बहुत दिनों से करी भी नहीं थी मम्मी ने। नीचे वाले रैकों की तो मम्मी ने कर ली थी, बट ऊपर वाले रैकों की नहीं करी थी। तो मम्मी ने कहा ऊपर वाले रैक्स की मैं कर देती हूँ सफाई। तो मैं कहा मम्मी चलो आप किचन की सफाई कर रहे हो तो मैं थोड़े से करेले काट लेती हूँ, क्योंकि अगर करेले काट के रखूँगी नमक लगा के तो जल्दी और बाकी काम कर सकती हूँ, टाइम नहीं लगेगा सब्ज़ी बनाने में। तो मम्मी ने कहा ठीक है तुम यार ये कर लो, मैं ये कर लेती हूँ। और फ्रेंड्स देखिए मेरा किचन कितना मैसी हो रहा है, मम्मी का किचन। और ये सब रखी हुई हैं चीज़ें मम्मी, और ये मैदा है मम्मी ने छान के रख दिया है, तो ये किसी कंटेनर में रख देगी मम्मी, ताकि इसमें कीड़े वगैरह ना लगे। तो बरसातों में लग जाते हैं कीड़े, इसलिए मम्मी कंटेनर में रख देगी जो भी खुली हुई चीज़ें हैं। तो मम्मी डब्बे साफ़ कर करके लगा रही है। और ये पे देखो बर्तन का टोकरा रखा हुआ है, ये मैं लगा रही हूँ अब, क्योंकि थोड़ा जगह हो जाएगी सामान वगैरह रखने की, तो इसलिए मैं ये बर्तन का टोकरा खाली कर रही हूँ। तो देखिए आप, और मम्मी दूसरा वाला रैक साफ़ करने लग गई है। और मैं ये प्लेटें रखने जा रही थी, तब तक मम्मी वहीं खड़ी थी, तो मैंने इधर की तरफ प्लेट रख दी है, बाकी सब रख रही हूँ मैं। और बस यही है ज़िंदगी। और जितना ठीक है, अपना किचन थोड़ा साफ़ भी रहता है तो अच्छी बात है। मेरे ससुराल में मेरी मदर इन लॉ ने हमारा किचन साफ़ कर दिया था, और बाकी धीरे धीरे हो ही जाता है काम। इन सब चीज़ों के लिए टाइम निकालना पड़ता है, कि जैसे किचन की सफाई हो गई है, जैसे घरों की जाले वगैरह हो गए, और भी काफ़ी चीज़ें होती हैं जो डीपली क्लीनिंग करनी पड़ती है। तो इन सब चीज़ों के लिए बहुत टाइम निकालना पड़ता है। तो मम्मी ने कहा आज मैं सफाई कर देती हूँ, फिर तुम भी चले जाओगी। मम्मी कही थी वैसे तुम अकेली रहती हो तो कुछ ज़्यादा अच्छे से सफाई कर लेती हूँ। बात भी ठीक है, बच्चे रहते हैं तो कभी इधर आते हैं कभी उधर जाते हैं, माइंड डाइवर्ट कर देते हैं, तो इस वजह से ठीक से हो नहीं पाती है। देखो मैंने अब बर्तन भी लगा दिए हैं, और मैं मम्मी से पूछ रही हूँ इसमें क्या था, तो मैंने इसको धो दिया है। धो के मैं इसको रख दूँगी, मम्मी भी इसमें कुछ रख देगी या ऐसे ही रख देगी। तो डब्बे मम्मी के पास बहुत है। तो और देखो ये मम्मी, शायद मम्मी की थोड़ी सी दाल भी जल गई थी, तो मैंने मम्मी को बोला, मैं कहा मम्मी शायद दाल जल गई है। और मम्मी ने भी मुझे तो डब्बा दिखाया, उसमें लड्डू बनाए हुए थे, तो वो लड्डू भी ख़राब हो चुके हैं, तो वो भी ख़राब फेंकने हैं। मम्मी अकेले रहती है तो मम्मी को पता ही नहीं चलता कि मतलब कब खाना है। अकेले यही रह जाता है कि मतलब अकेले नहीं खाया जाता, सबके साथ खाया जाता है। तो लड्डू ख़राब हो चुके हैं, और ये मम्मी ने थोड़ा सा पानी डाल दिया कुकर के ऊपर ताकि सीटी जल्दी से निकल जाए। और ये लड्डू मैं फेंक दूँगी अब बाहर जाके। और ये लड्डू और उसके नारियल गोला नहीं होता,
उसका था। और ये मम्मी ने कस्टर्ड पता नहीं कब का है, मैंने कहा मम्मी फेंक दो, इसकी एक्सपायरी हो रही है, तो मैं इसको फेंक रही हूँ। और भी बहुत सी चीज़ें थी जो एक्सपायरी हो गई थी, तो मैंने फेंक दी है। मैंने कहा फालतू रख के कोई फ़ायदा तो है नहीं घर में, क्योंकि जगह ही घेरते हैं। और ये पता नहीं क्या चीज़ थी, ये भी मैंने फेंक दी। और मम्मी ने एक गलती कर दी थी, मम्मी ने जीरे को और सौंफ को मिक्स कर दिया। अब मम्मी मम्मी वो फेंक देगी, ये पता नहीं कुछ करेगी उसका, तो मम्मी उसको फेंक रही है शायद। और मैं थोड़ा सा ये सामने जहाँ बर्तन रखे थे वहाँ पानी पानी हो गया था, तो मैं उधर पोछा कपड़ा मार देती हूँ, ताकि वहाँ मैं कुछ सफाई करके कुछ रख दूँ सामान। तो मम्मी देख रही है, और बाकी मसाले की और कुछ ख़राब वगैरह तो नहीं है, तो मैं फेंक दो मम्मी, जो फालतू चीज़ें हैं घर में रख के कोई फ़ायदा नहीं है। तो मम्मी ने जो भी मसाले थे वो फ्रिज में रख दिए हैं, जैसे गरम मसाले वगैरह हैं पैकेट वाले। हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। और मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ आफ्टरनून से। और थोड़ा हम बिज़ी हो गए थे, तो हमने थोड़ा मम्मी ने क्लीन करा अपना किचन। तो मैं अपनी मम्मी का किचन टूर दिखाती हूँ अपनी मम्मी का। तो चलिए स्टार्ट करते। तो यहाँ से मेरी मम्मी का किचन स्टार्ट है। ये है मम्मी की फ़ोटो। देखिए मम्मी पहले कितनी पतली थी। और ये मेरी मम्मी का गुल्लक है जिसमें मम्मी पैसे डालती है। और ये ये मेरी मम्मी की जो पेन वगैरह होता है उसका स्टैंड बना दिया मम्मी ने ग्लास में डाल के। और जो ये आपको दिख रहा है ये मेरी शादी का है। मम्मी ने अभी तक संभाल के रखा हुआ है। और मम्मी ने ये फ्रिज साफ करा, थोड़ा सा अंदर से भी साफ करा। और मम्मी यहाँ पे अपने बिल वगैरह रखती है इसमें। और मम्मी का ये देखिए मम्मी ने कैसे लगा रखे हैं इधर। ये देखिए, और ये देखिए चिमनी लगा रखी है मम्मी ने। और यहाँ पे मम्मी ने थोड़े से कप वगैरह रखे हुए हैं। ये मेरे बेटे की बोतल भी रखी हुई है, मगर वो दूध इसमें नहीं पीता, बहुत कम पीता है ऐसे दूध। और मैंने ये थोड़ा सा भरवा करेले बना रहे हैं, तो मैंने इसको नमक लगा के रख दिया है अभी। तो इसको 1-2 घंटे बाद मैं अच्छे से पानी से धोऊंगी, इसका नमक का पानी निकल जाएगा, सारा नमक निकल जाएगा। और इसमें मम्मी ने पानी स्टोर कर रखा है पीने वाला। यहाँ पे कभी पानी नहीं आता तो जरूरत पड़ती है तो मम्मी इसमें स्टोर करके रख देती है। बॉटल्स में भी रख रखी है। और ये देखिए, और ये देखिए मम्मी ने मिक्सी में, ये हाथ वाली मिक्सी है, इससे प्याज छिले हुए हैं ये। और ये खीरे रखे हुए हैं। और ये मम्मी ने दाल छौंक ली है अभी। और ये देखिए, और ये मम्मी ने यहाँ भी साफ करा है। और मम्मी ने देखिए मनी प्लांट कहाँ लगाया हुआ है। मम्मी को बहुत शौक है मनी प्लांट लगाने का। और बाहर इतनी जगह है नहीं मम्मी के बाहर आंगन में, तो मम्मी ने थोड़ा बहुत जितना भी है उतना गार्डनिंग कर रखी है। ये देखिए मम्मी ने चावल भी भिगा रखे हैं। तो फ्रेंड्स बताना आप मम्मी का किचन कैसा लगा, छोटा सा। मम्मी ने वो गीज़र भी लगा रखा है पानी गर्म करने के लिए। तो फ्रेंड्स बताइए कैसा लगा मेरी मम्मी का किचन। छोटा सा है बट बहुत प्यारा है। चलिए फ्रेंड्स। हेलो फ्रेंड्स, अभी शाम के बजे हैं 5 और मैं चाय बनाने आई हूँ, क्योंकि 5 चाय का भी टाइम हो गया और शायद मम्मी और सो रही है, पापा उठ गए हैं, तो मैंने पापा के लिए चाय बना दी है। और बच्चे सो रहे हैं, तो कितनी शांति है। और शायद वो उठने वाले होंगे, बच्चे काफ़ी देर से सो रहे हैं, मैं भी सो गई थी
10-15 मिनट में नींद से आ रही थी। फिर कंपनी का फ़ोन आया तो उस वजह से मैं उठ गई, तो मेरा बेटा भी उठ गया था, फिर उसको दोबारा सुलाया। उसके बाद मुझे नींद ही नहीं आई, तो मैंने कहा चलो चाय बना लेते हैं, तो अब मैं चाय बना रही हूँ। और मैंने भी इसको कुछ भी अप्लाई नहीं किया है आज, मैंने सिर्फ मुँह धोया था अपना, आलस बहुत आ गया है आज। हेलो, तो मैं आ गई हूँ खाना खा के, और आज हमने बनाई थी परवल की सब्जी, करेला, भरवा करेला, रायता और रोटी। तो हमने खा लिया है और हम यहाँ बैठ गए हैं आराम से। तो मम्मी बर्तन धो रही है, मैंने किचन साफ कर दिया था, तो मेरा बेटा रोने लग गया था, तो मैंने सोचा इसको सुला देती हूँ, बट ये इतना बदतमीज है कि मैं जैसे इसको सुलाने के लाई तो इसका मूड हो गया थोड़ा खेलने का। तो मैंने कहा चलो तब तक मैं अपने वीडियो का एंड कर देती हूँ, अपना वीडियो एंड कर देती हूँ। और तो चलिए फ्रेंड्स, अब आप लोगों ने भी खा लिया होगा खाना, क्योंकि खाने का टाइम हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, तब तक अपने वीडियो का एंड करती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड को। तो तब तक के लिए बाय बाय।